ठंडों में खांसी भगानी है तो सबसे अच्छी चीज़ भुना हुआ अमरूद। अब आप लोग सोच रहे होंगे भुना हुआ अमरूद क्या है। इस अमरूद को जो है मतलब जैसे हम लोग चूल्हे पे खाना बनाते हैं उस तरीके उस पे जो बाद में कोयला सा रह जाता है उसमें जो है इसको रख दें और जब भुन जाए तब जो है इसको खा लें। और अमरूद जो है पका हुआ नहीं होना चाहिए, कच्चा गद्दर जिसे बोलते हैं, मतलब मीठा होता है गद्दर अमरूद, उसको खाना चाहिए तो उससे खांसी बिल्कुल चली जाती है।